محمد شفیع اللہ ربی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا باب الدار العالم جو صحیح کی رب العالمین جو منازل طے کی گئی تیرے تیرے محبوب نبی کا ذکر کیا گیا تیری پاک بارگاہ پیش کرتے مولا قبولیت کا کام نور عطا فرما بارگاہ سالت ماں میں تحفہ تم پیش کرتے مولا درجہ قبولیت عطا فرما اس قدر مومنین مومنات مسلمین مسلمات چھوٹے بڑے مرد عورتیں بچے کلموں کو مسلمان بالتے مان اس کا انعام سے پردہ فرما دی مولا سب کی بخشش و مغفرت عطا فرما جمیع اراد و وظائف کا ثواب جمیع متفرق آیات بینات کا ثواب رجا محمد تعالی صاحب لحوم و مغفور آپ کی روح پر افتو کے لیے پیش کرتے مولا درجہ قبولیت عطا فرما آپ کا رجاعت کی بلندی عطا فرما آنے والے ملازم میں آسانی عطا فرما آج کے معاملات میں آسانی عطا فرما ان کے سوالات میں آسانی عطا فرما پروردگار عالم اس مفہوم کے اس کائنات میں رہتے ہوئے بدقاضی بشر قصدن ساون سغائر قبائل جو بھی گناہ سرزد ہوئے مولا اپنے کرم کے وسیلہ سے مولا تمام گناہوں سے بارِ خلاصی عطا فرما وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم جو اشعار کلمہ شریف کے ہوں گے کوئی بھی لب کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے اور مالک کائنات سے یہ دعا کریں کہ نزع کے وقت رب تعالی ہمیں یہ کلمہ نصیب کرے پڑھی لا الہ کل میں دا شور ہوے اک
آنکھ کھولا تے نبی میرے کولا وے پڑھو لا تیری اے دنیا دن جار دہاڑے تیرے خاک دی ڈیری کئی پتر پیارے ماں دے کئی بیر بہن تے بایاں دے اے سب دے گے داغ جدایاں دے پڑھ لا مریے کلمہ نصیب ہوے پڑھ لا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقۃ الموت، صدق اللہ العلی العظیم، وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین. ببرکتن ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. کوئی بھی لب، کوئی بھی زبان خاموش رہے، بابا دی بلند درود و سلام پڑھیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک وسلم علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک وسلم علیک یا رحمۃ للعالمین. سمیر ادی محترم، نماز جنازہ کو سامنے رکھ کر اس سے بڑا اور کوئی وعظ نہیں ہے. سب سے بڑھ کر یہ ہمارے لیے نماز جنازہ وعظ ہے. کل کی بات ہے کہ راجہ محمد طالب صاحب ہمارے ساتھ بیٹھتے، چلتے، پھرتے تھے اور ہمارے ساتھ نماز کے اندر شامل ہوا کرتے تھے. سب سے بڑھ کر ان کی یہ گواہی ہے کہ یہ نمازی تھکتے. جتنا بھی عرصہ میں نے یہاں پر گزارا ہے، اکثر اوقات میں نے دیکھا ہے کہ یہ نماز کی پابندی کرتے تھے. آج ہماری آنکھ ہی اشکبار نہیں ہے، بلکہ وہ مسجد کی وہ چٹائیاں، وہ مسلح جس پر وہ نماز پڑھتے تھے، آج وہ بھی افسردہ ہے. اور ان کے پڑوس والے، ان کے احباب ان کی اچھی گواہی دے رہے ہیں کہ آج بھی ایک آدمی سے بات ہوئی، وہ کہہ رہا تھا کہ زندگی کے اندر میں نے نہیں دیکھا کہ کسی شخص کے ساتھ انہوں نے خفقی کی ہو. اگر کوئی بات کیا دیتا تو وہ خاموشی سے سن لیتی تھی. تو جانا ہم نے بھی ہے، جب ہمارا وقت پورا ہوا تو ہم نے بھی اس کائنات کو چھوڑنا ہے. اور اگر جائیں اس کائنات سے تو اپنی یادیں اس کائنات کے اندر چھوڑ کر جائیں، تو ہمارے لیے آخرت کا بھی سرمایہ ہے. اگر اچھا اخلاق ہمارے پڑوسیوں کے ساتھ، اپنے ہمسایوں کے ساتھ اگر اچھا اخلاق پیش کریں
तो ये इखलाक दुनिया के अंदर छोड़ जाएं तो ये हमसाये ये पड़ोसी हमारे गवाही बन जाएगी कि ये अच्छा इंसान था। और हाजी मोहम्मद तालिब साहब अक्सर औकात महफिल के अंदर मिलाद नबी की जो महफिल हुआ करती थी उसके अंदर भी जाया करते थे, इनको आज हद शौक हुआ करता था और ऐसी महफिल के अंदर बैठते थे, मस्जिद के अंदर दीनी गुफ्तगू किया करते थे, ये इनकी गवाही है। तो दुआ है रब्बे कायनात इनकी आखिरी जो मंजिलें हैं वो आसान करें और हमें आखिरत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। सैयद मुदस्सिर हुसैन शाह साहब। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलकल इंसान सैयदिल अनाम साहिबिल जूदी वल एहसान सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन अल मबूसी बखैरिल मिलल वल अदियान। अम्मा बाद फाऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल असर इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाती व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। सदाकल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या रहमतल्लिल आलमीन। जान वालिया तेरा खुदा हाफिज करे माफ रब सारे कसूर तेनू, बागे इरम दी सैर नसीब होवे इंशाल्लाह दें दे दुआवां मजबूर तेनू, और टुर चले दिलदार दिला दे कल संजेड़े आए, बिछड़ चले हुन फेर मोहम्मद असो रज के कल नहीं लाए। हर तारीफ हम उस रब की करते हैं, हमारा वो रब है उसका ये तारफ़ है कि अल्लाह पाक है। अल्लाह गवाही दीजिए अल्लाह क्या है, अल्लाह पाक है। और वो पाक रब हमें ऐसा रसूल अता कर रहा है जो रसूल भी पाक है। रसूल पाक है, रसूल पाक है। फिर उस रसूल की निस्बत से जो कलाम दे रहा है उसे भी कुरान पाक ही कहते हैं, वो भी पाक है। और जिस रसूल ने सफा मरवा पे खड़े होके जिस दीन की तबलीग की थी वो पहला कलमा जो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये भी पाक है। हम बच्चों को पढ़ाते हैं पहला कलमा तैयब, तैयब माने पाक। हर कोई जब पढ़ता है अपने निकाह के दौरान इमाम साहब पूछते हैं कलमा सुनाएं पहले, तो वो दुल्हा भी कितनी उस हसीन अपने लम्हे में बैठकर जिसका जिक्र कर रहा होता है वो कोई आम चीज नहीं बल्कि वो कलमा ये पाक है। वो पढ़ता है अव्वल कलमा तैयब, तैयब माने पाक, जिसने हमें जो दिया पाक दिया। अब इन पाकों के साथ जो मिल गया, जिसकी निस्बत कायम हो गई, जो इस पाक के साथ जुड़ गया, फरमाया हमने उसे भी पाक कर दिया, वो मोमिन बन जाता है। और मोमिन की ये शान होती है, मोमिन की ये अजमत होती है। हुजूर फरमाते हैं ए काबा अजमत और इज्जत में तेरा मकाम और मर्तबा बुलंद है, तेरा शर्फ बड़ा है, जो गुनाहगार तुझे एक नजर से देख ले उसके गुनाह मिट जाते हैं, तेरे अंदर जो हजरे अस्वद नसब है वो भी जन्नत का पत्थर है। ए काबा अपने शान पे रक्स तो करता है मगर तुझे बता ना दूं एक ऐसा शख्स जो तुझसे भी इज्जत और अजमत में आला और अरफा है। हुजूर फरमाते हैं मेरी उम्मत का बंदाए मोमिन एकाबा इज्जत और अजमत में तुझसे बुलंद पाया है। आज एक बंदा है मोमिन को हम रुख्सत करने आए हैं, इससे बड़ी गवाही क्या हो सकती है जब मोहल्ले के इमाम मस्जिद ये ऐलान कर रहे हूँ ये जाने वाला शख्स नमाजें पढ़ता था मस्जिद की तरफ आता था। हुजूर फरमाते हैं सबसे अजीम कदम वो है जो अल्लाह के घर की तरफ चले। अल्लाह के घर की तरफ उठने वाला कदम जब उठता है फरिश्ते उसकी बख्शिश के लिए दुआएं तलब करते हैं, समंदरों के सीने में रहते हुए आबी हैवानात उसके लिए मगफरत की दुआएं मांगते हैं, ये चरिंदो परिंद उसकी बख्शिश की दुआएं मांगते हैं। फिर आफ साहब ने दूसरी गवाही दी कि आजी तालिब साहब को और
फात भाई आजी साहब ने एक आज किया दो किए, जिसने एक हज किया हुजूर फरमाते हैं लोगों उसने अल्लाह का दिया हुआ कर्ज उतार दिया, जिसने दूसरा हज किया हुजूर बशारत सुना रहे हैं फरमाया जिसने दूसरा किया उसने अल्लाह पे कर्ज चढ़ा दिया। अब तीसरे की खुशखबरी सुनो, अपने बख्तों पे नाज किया करो, ऐसा रसूल मिला है जो हर वक्त हमा वक्त उम्मत की बख्शिश की फिक्र में रहता है। फरमाया जिसने तीसरा हज किया उसके लिए बशारत यह है, अल्लाह अपनी इज्जत की कसम उठा कर कहता है कि मैं उस बंदे की हड्डी उस गोश्त और उसके बाल पे जहन्नम को हराम कर देता हूं। जहन्नम हराम कर दी जाती है और जो शख्स हज करके उसकी हिफाजत कर ले मैं अपनी नजरों से उसे आजी तालब देखता हूँ। मैंने खुद देखा, मेरी गवाही भी सुन लीजिए, मैं भी गवाही देता हूँ, रात की तारीकी में भी इस बंदा इमामिन को इन निगाहों ने मस्जिद में देखा, दिन के उजाले में भी देखा, फिर सुबह सहरे खेजा के वक्त भी देखा। और ये बंदा इमामिन जब जा रहा है तो ईशा की आखिरी नमाज पढ़ रहा है, हाफिज साहब जुमा पढ़ा के घर चले गए, अब मस्जिद खाली है, मस्जिद में इमामत के लिए कोई नहीं। हाजी साहब ने अजान पढ़ी, साथ में एक शख्स खड़ा हुआ और आपने जमात करवाई। लोगों हमारी मस्जिदों की तो यही हालत है, हमारी नमाजें 11 नंबर की होती हैं, जब इमाम साहब खड़े होते हैं तो साथ में दूसरा खड़ा हो तो इंसान 11 ही बनता है। इस सूरत में हाजी साहब ने ईशा की नमाज की इमामत करवाई, अल्लाह के रसूल ने बशारत सुना दी, फरमाया मेरे उम्मत का जो शख्स ईशा की नमाज जमात के साथ पढ़ने के बाद सो जाता है उसका मुकद्दर जाग जाता है। फरमाया सारी रात सोया रहता है, अल्लाह के फरिश्ते उसके नामा अमाल में इबादतें लिखते रहते हैं। और फरमाया सुबह होती है, सुबह मस्जिद में आके नमाज पढ़ता है, अल्लाह सारी रात इबादत का सवाब देता है। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, एक शख्स जिसकी आखिरी रात है, जिसकी रात के आखिरी पहर है, जिंदगी खत्म होने वाली है, जान कब से उनसरी से परवाज होने वाली है, लम्हा अजल आ चुका है, वो आधी रात मर गया, उसके लिए बशारत क्या है? मेरे करीम आका ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबी, उसके लिए बशारत यह है जो रात के आधे में मर गया, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं उसकी मौत जया नहीं हुई बल्कि अल्लाह उसे शहादत का रुतबा अता करता है। और आजी साहब का वक्त है, मौत क्या है जी? 3:30। गवाही ये मिलती है, इस शख्स ने बिस्तर को तर्क किया अल्लाह के हुजूर पेश होने के लिए, वुजू किया, नमाज तहज्जुद अदा की, नमाज तहज्जुद अदा की, अब रिज़्क हलाल के लिए बच्चों के साथ निकले, रिज़्क हलाल के लिए। आखिरी बात करने जा रहा हूँ, उलमा इकराम से माफी भी तलब करता हूँ, उनका वक्त मैंने ले लिया, मगर आखिरी बात, मेरा अंदर का जुनून कहता था, मेरा अंदर का ईमान कहता था कि हाजी साहब की जिंदगी इन लोगों के सामने रखी जाए, मैं भी इबरत हासिल कर लूं, आप भी इबरत हासिल कर लूं, हम भी इसी डुगर पे आ जाएं, हम भी इसी रास्ते पे आ जाएं। बंदा मोमिन के चेहरे को देख के पता चलता है मौत का जायका कैसे चखा, और मेरा यकीन है कमल कहता है हाजी साहब ने मीठा जायका चखा, चेहरे की मुस्कुराहट बतला रही है, ये अंदाज बतला रहे हैं कि कोई आम नहीं जा रहा बल्कि अल्लाह के दीन की तरफ चलने वाला शख्स राह आखिरत की तरफ जा रहा है। हाजी साहब जा, फरमाया आधी रात जिसकी मौत हो गई उसे शहादत का मकाम है, जिसने तहज्जुद पढ़ी फिर मौत हो गई ये तो उससे भी बड़ा मकाम है, ये तो उससे भी बड़ा मकाम है। फरमाया रात की तारीकियों को उठने वालों, तुम्हारी रात की तारीकी का उठना अल्लाह अर्श पे लिखवा देता है, लिखवा देता है। बाबा फरीद बोल जाता है, कोठे ते चढ़ वेख फरीदा, बल्दी कर कर आगे, मैं आखा एक मैं उठ्या इत्थे उठ्या ते सारा जग गे, इत्थे उठ्या जिसे ये इश्क नसीब हो जाए, जिसे ये मोहब्बत नसीब हो जाए, फिर रातों को सोता नहीं, उठ जाता है, अपने यार को मनाता है, अपने पिया को मनाता है, अपने अगले घर के लिए तैयारी कर रखता है। मेरा यकीन है कि हाजी साहब कब्र में जाएंगे, हुजूर का तारफ पूछा जाएगा तो हाजी साहब का तारफ हुजूर भी करवा देंगे। ये वो शख्स है
जो मस्जिद को आबाद करने वाला था, ये वो शख्स है जो कुरान की तिलावत करने वाला था। अल्लाह तबारक व तआला इन इनकी औलाद को सबर, पूरे खानदान को सबर, शुरकाए नमाज जनाजा को इनकी जनाजा पढ़ने पे पूरा अजर अता फरमाए। आमीन। सूरह बरकत के लिए दूध पाक पढ़ना, सलात व सलाम रसूलुल्लाह। दूध पाक के इस खूबसूरत लगमे के वसीला से अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करें खालिक कायनात इस दूध पाक की बरकत से मरहूम के आने वाले मुनाज़िर में आसानी आता फरमाए। अहबाब ज़िवकार तो रखिएगा कि ये जो आगे मैयत होती है खुद बहुत बड़ा आवाज़ होती है और बहुत एक अटल हकीकत है जिसका वादा पूरा होकर रहना है, जिसका जायका हर इंसान ने चखना है। वो अपने अपने अमाल के मुताबिक कोई कड़वा जायका चख रहा है, कोई मीठा जायका चख रहा है। दुआ करें अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपने अपने अमाल की इसलाह करने की तौफीक अता फरमाए। अबाब दिवाकार इंतहाई आजज इंसान, इंतहाई मिलनसार इंसान, इस बंदे का करेक्टर, किरदार, इखलाक कोई ऐसा इंसान नहीं है जिस पर यहाँ न हो। आज मैं और आप सारे अहबाब इस मर्द हक के बारे में गवाही देते हैं कि ये अल्लाह वाला इंसान था, बड़ा आजज इंसान था। तो यकीनन यही गवाही इनके हक में वो मगफरत का जरिया बन के अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में जाएगी। अबाब ज़िवकार कायनात में मैं और आप हजार हा जतन करते हैं अपना शिकम पालने के लिए, अपनी औलाद का मुस्तकबल बेहतर करने के लिए मैं और आप दिन रात तगोदो करते हैं, शब रोज जिंदगी में और आप इसी धुन में लगा देते हैं कि मैंने अपना आप संवारना है, अपने अहल वयाल का मैंने मुस्तकबिल संवारना है। अबाब ज़िवकार कोई किस जगह पे नौकरी कर रहा है, कोई किस जगह पे नौकरी कर रहा है, लेकिन अजमत वाला है वो इंसान जो नौकरी भी करता है तो रब की रजा के लिए करता है। अबाब ज़िवकार याद रखें कायनात के अंदर वो इंसान जो हर लम्हा अल्लाह की रजा में राजी रहता है और अल्लाह को मनाने के लिए असबाब तलाश करता रहता है, उस इंसान की जो जिंदगी होती है वो भी बड़ी खूबसूरत होती है, और जब कायनात से जाता है उसका इंतकाल भी बड़ा खूबसूरत होता है। अबाब दिवकार जो अल्लाह की नौकरी करता है, जो अल्लाह के घर को आबाद रखता है, कहीं एक अहबाब ने मोहल्लेदारों ने इस बात की गवाही दी है कि किबला हाजी साहिब मस्जिद के 5 वक्त बाजमात नमाजी थे। अरे नमाज तो हर एक पढ़ता है लेकिन नमाज को बाजमात अदा करना ये बड़ा अमल है, ये बड़ा अमल है। और ये अल्लाह के घर में अजान भी दिया करते थे। आओ तो मैं एक हदीस सुनाता हूँ, मुस्तफा करीम इरशाद फरमाते हैं वो इंसान जो अल्लाह के घर की नौकरी करता है, घर से अजान की सदाएं दिल नवाज को बुलंद करता है, माशर का दिन होगा उस इंसान की गर्दन सारी खलके से बहुत लंबी गर्दन होगी। आज की या रसूल अल्लाह माशर का दिन है, सारी कायनात का मजमा लगा हुआ है, वो इंसान लंबी गर्दन से क्या करेगा? मुस्तफा करीम इरशाद फरमाते हैं वो इंसान जो कायनात में रब की रजा के लिए मस्जिद से अजान की आवाज बुलंद करता रहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे इतनी बुलंद गर्दन अता फरमाएगा वो बिना पर्दा अल्लाह का दीदार अता फरमाएगा, वो बिना पर्दा अल्लाह का दीदार हासिल कर पाएगा। अबाब ज़िवकार और खुदा का दीदार कोई मामूली बात नहीं है। जब जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, जब जन्नती जन्नत को चले जाएंगे, और जन्नती जन्नत में जाने के बाद खालिक कायनात उनसे फरमाएगा और जन्नत के वासियों बताओ अगर कोई ख्वाहिश है तो वो ख्वाहिश भी पूरी कर देता हूँ। जन्नती अर्ज करेंगे रब्बुल आलमीन सब कुछ मिल गया, ऐश और इज्जत मिल गई, आलम शबाब मिल गया, रब्बुल आलमीन सब नेकियों का सिला मिल गया, बस एक ख्वाहिश और है एक बार फिर से अपना दीदार बयार हजाब के करवा दे। बाप दिवाकार दुआ करते हैं खालिक कायनात हाजी साहब के आने वाले मनाजिल में आसानियां अता फरमाए और मुझे और आपको इस नजरिए के साथ, इस अमल के साथ, इस अकीदे के साथ अपनी इसलाह करने की कोशिश फरमाए कि जब कायनात से जा रहे हूँ दुनिया वाले तो रहे दुनिया के बासी, अर्श मुअल्ला की जानब से भी ये ऐलान हो रहा हो या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजी इला रब्बिकि रादियतन मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, वो इत्मीनान वाली जान अपने रब की बारगाह में आ
उस हाल में लौट गया, तेरा रब तुझसे राजी हो गया, तू अपने खुदा से राजी हो गया, आ मेरे उन लोगों में दाखिल होगा, हो जा जो जन्नत में दाखिल होने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ है खालिक कायनात हक सत्य कहने की तौफीक अता फरमाए। सज्जादगान आमिर वफात मौजूद हैं, बाद नमाज जनाजा आप इनसे राब्ता कर सकते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अब आप आगे से रास्ता छोड़ दें प्लीज, इधर इस तरफ से आ जाएं और आसानी होगी मुंह देखने वालों को भी और आपके लिए भी, रास्ते में रुकावट ना डाला करें। आमीन। तो सुबह मैं चावे के साथ अल्लाह तआला ने तहकुम लिल्लाह मुस्तगासु इलाह अल्लाह तआला बलगल रब कमाली की शफत वजा बजमाल की हसनत जमीओ की सालिही सल्लल्लाहु अलैहि व आलिह। एक तेरा नाम है वसीला मेरा, रंजो गम में बस इसी नाम से सहारा होगा। या रसूल अल्लाह यंतुर हालना या हबीब अल्लाह इस मकालना इनना फी बहरि हमने मुगरा कुल कुजियतीना सकीलाना शकालना। मेरे आका आप नबियों में नबी ऐसे, इमाम अंबिया ठहरे, हसीनों में हसी ऐसे, महबूब खुदा ठहरे। मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए, आ गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए। या अल्लाह हुजूर ताजदार रिसालत महाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जतों, रिफतों, शान व कमाल, हुजूर की अजमतों और इस पूरी कायनात को तूने हबीब के लिए तख्लीक किया। या अल्लाह सरकार मदीना की रिसालत का सदका करके अपने करम, अपने फजल, अपने जुद व सखा और अपनी अनायतों के तवसल से मालिक कायनात हाजी तालिब हुसैन मरहूम मगफूर की कामल बख्शिश फरमा। या अल्लाह इनकी कब्र को ताहते निगाह कुशादा और वसी फरमा, कब्र पे अपनी रहमतों का नजुल फरमा। या अल्लाह कब्र को बुकाए नूर बना। या अल्लाह पाक तेरे हबीब का फरमान है, बंदा मोमिन की कब्र जन्नत के बागों में से बाग है। या अल्लाह इस कब्र को जन्नत के बागों में से बाग। या अल्लाह पाक इनके वालिद साहब की कामल अकमल बख्शिश फरमा, इस खानदान की बख्शिश व मगफरत फरमा, मैदान मैशर हाजी साहब के दाएं हाथ में नामा आमाल नसीब फरमा, कुल सिरात से गुजर आसान फरमा, हुजूर के हौज़े कौसर से जाम रिसालत पाक नसीब फरमा। या अल्लाह पाक ये इल्तजाएं, ये दुआएं हम सब की मौत के बाद हमारे हक में कबूल व मंजूर फरमा। इनकी वालदा साहिबा को या अल्लाह सदमा हुआ, इस पे सब्र जमील अजर अजीम अता फरमा। माई साहिबा को सेहतियाबी अता फरमा। इनके बच्चों को, इनकी औलाद को या अल्लाह सदमा हुआ, सब्र जमील अजर अजीम अता फरमा। इनके सर से अजीम साया उठ गया। या अल्लाह पाक इनकी मौत के बाद या अल्लाह इनकी औलाद को अमाले साले करके अपने वालिद मोहतरम को तोहफे पेश करने की तौफीक अता फरमा और उसके जरिए से इस रूह को अपनी औलाद पे मेहरबान फरमा। इलाही बहक़े बनी फातिमा के बरकौल ई मा कुनी खातिमा, अगर दावतन रब कुनी बर कबूल के मनो दस्त दामान आले रसूल, बहक ला इलाह इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी सैयदिना मुहम्मद व आलि सहाबी अजमाईन। ला इलाहा इल्लल्लाह।
पढ़िए ला कमले वाला आवेगा जी ओते कमले वाला कब्र दे दिल घबरावेगा ओथे कोई नायण बचावेगा ओथे कमले वाला आवेगा जी ओथे कमले
ਵਿੱਚ ਕਬਰ ਦੇ ਦਿਲ